हाय दोस्त, आज मैं लौकी का दो प्याज़ा बनाने जा रही हूँ और मैं ये बताऊँगी आपको कि लौकी का दो प्याज़ा कैसे बनता है और बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही स्वादिष्ट है। तो आइए किस तरीके से लौकी का दो प्याज़ा बनता है। बहुत ही सिंपल है बनाने में और गर्मी के सीज़न में लौकी खाना चाहिए। बहुत ही सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। लौकी आप किसी भी एंगल से आप या तो सब्जी बना के खाइए या तो लौकी का जूस पीजिए, बहुत ही फायदेमंद है। चेहरे पर ग्लो भी आता है लौकी खाने से। जितना आप ज़्यादा लौकी खाएंगे उतना ही ज़्यादा चेहरे पर ग्लो आएगा। तो आज मैं आपको लौकी का दो प्याज़ा बनाना सिखाऊंगी। तो आइए देखिए कि कैसे लौकी का दो प्याज़ा बनता है, बहुत ही सिंपल तरीके से। ये मैं लौकी काट ली हूँ। ये लौकी 500 ग्राम है। एक छोटा सा लौकी था हमारे पास। लौकी बिल्कुल ताज़ा होनी चाहिए। तो ऐसे पीसेस काट ली हूँ बड़े बड़े, और मैं आपको काट के भी दिखा देती हूँ। ये पहले से काट के रखी हूँ लेकिन फिर भी आपको काट के भी दिखा देती हूँ। इस तरीके से लौकी काटना है। लौकी पहले छील लेना है, छील के धुल लेना है और इसके बाद बड़े बड़े पीस इस तरीके से काट लेना है। तो मैं आपको काट के भी दिखा देती हूँ। बहुत ही टेस्टी सब्जी होता है और बनाने में भी बहुत ही सिंपल है। इतने दिनों से मैं वीडियो नहीं डाली थी दोस्त, क्योंकि हमें थोड़ा सर्दी जुकाम हो गया था। अभी भी मेरा गला बैठ गया है, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना रही थी। तो मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ। इस तरीके से लौकी काटना है बड़े बड़े पीसेस करके, और इसे छील के पहले धुल लेना है तब काटना है। और ये लौकी तो मैं काट चुकी हूँ। अब मैं इसका आपको मसाला बताती हूँ कि किस। ये प्याज है, क्या पड़ेगा। ये प्याज है, कम से कम 4 से 5 प्याज ली हूँ, और ये 8 लहसुन की कली है। इसे छिल के रख ली हूँ को। अब मैं ये मसाला आपको दिखाऊंगी कि दो प्याज़ा में, लौकी के दो प्याज़ा में मसाला क्या पड़ता है। तो ये खड़ा मसाला है साबुत। ये है 2 तेज़पत्ता ली हूँ तड़के के लिए, और एक ये लाल मिर्च साबुत ली हूँ ये तड़के के लिए, और ये हरी मिर्च 2 ली हूँ। इसे मैं मसाले में पीसूँगी। और ये जो है अदरक का टुकड़ा है, ये अदरक का टुकड़ा है, आधा इंच अदरक का टुकड़ा है, ये ली हूँ, ये भी मसाले में पीसूँगी। ये जो है दालचीनी है, बिल्कुल थोड़ा सा मसाला भी मैं कम डालूँगी, क्योंकि गर्मी में तेल मसाला ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, सेहत के लिए नुकसान है। और 2 ये हरी इलायची छोटी वाली ली हूँ, ये भी मैं डालूँगी। ये 5-6 काली मिर्च है ली हूँ, और ये आधा चम्मच सिर्फ साबुत धनिया ली हूँ, ये भी डालूँगी। और ये आधा चम्मच में जीरा ली हूँ साबुत, ये भी डालूँगी। इसमें 1 चुटकी ये थोड़ा सा तड़के के लिए रखूँगी, ये तड़के के लिए रखूँगी, और ये मसाले में पीसूँगी। और एक ये इलायची बड़ी वाली ली हूँ, ये भी पीसूँगी इसमें। ये 2 लौंग हैं, ये भी डालूँगी। और ये 2 हरी मिर्च, इसको भी डालूँगी पीसने के लिए। और ये मैं आधा चम्मच गरम मसाला ली हूँ, और आधा चम्मच ये हल्दी पाउडर है, और ये थोड़ा सा, बिल्कुल 1/4 चम्मच भी नहीं है, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर है, इसे मैं डालूँगी। क्योंकि लाल मिर्ची हम ज़्यादा नहीं डालते हैं। लाल मिर्ची सब्जी में बहुत ही नुकसान करता है, ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। मैं ज़्यादातर हरी मिर्च का इस्तेमाल करती हूँ। सेहत को ध्यान रखते हुए हम सब्जी बनाती हूँ, तो हरी मिर्ची ज़्यादा सब्जी में डालती हूँ, क्योंकि हरी मिर्ची नुकसान नहीं करता है, फ़ायदेमंद है सेहत के लिए। तो पहले हम मसाला तैयार कर लेते हैं। ये हल्दी पाउडर इसमें डाल दूँगी, और ये गरम मसाला ये भी इसमें डाल दूँगी।
ये लाल मिर्ची पाउडर था, ये भी सब एक में करके इसमें थोड़ा सा पानी डाल के भिगो दूंगी इसे। अभी तीनों इसमें मिला के इसे थोड़ा सा पानी डाल के इसे भिगो दूंगी। भिगो के रख दूंगी इसे। ये देख लीजिए। अब मैं ये जो साबुत मसाला ली थी, अब इसे मैं पीस लूंगी मिक्सी के जार में डाल के। तो ये 2 हरी मिर्च डालूंगी, ये जीरा है ये भी डालूंगी। ये सब पूरे मसाले जो पहले ली थी, धनिया, इलायची, काली मिर्च, ये सब इसमें डाल के पीस दूंगी। ये अदरक जो ली थी ये भी इसमें डाल के पीस दूंगी। ये सब डाल के इसमें पीस दूंगी पूरा। ये जीरा थोड़ा सा तड़के के लिए रख लूंगी, ये तो तड़के के लिए तैयार की थी। अब मैं इसमें लहसुन डालूंगी। प्याज सिर्फ थोड़ा सा डालूंगी पीस के। इसे भी मैं ज़्यादा नहीं पीसूंगी, थोड़ा दरदरा पीसूंगी। थोड़ा सा इसमें पानी डालूंगी क्योंकि हमें पहले मसाला तैयार करना है, क्योंकि मसाला पहले हम भूनेंगे। अब हम इसे पीस लेंगे। ये खड़ा मसाला मैं पीस ली हूँ इस तरीके से। देखिए ज़्यादा बारीक नहीं है, थोड़ा दरदरा पीस ली हूँ। एक कुकर रख दी हूँ, ऑयल इसमें डाल दी हूँ। ऑयल में बहुत कम डाली हूँ। वैसे भी आप लौकी के सब्जी में कभी भी या तो रिफाइंड डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहता है, या तो देसी घी से तड़का दीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो मैं ऑयल डाल दी हूँ। ऑयल में हमारा गर्म हो गया है। अब हम तड़के में ये साबुत मिर्च है एक, और जीरा है इसे डालूंगी, और 2 तेजपत्ता है इसे डालूंगी। ये प्याज जो बारीक करके रखी हूँ इसे डालूंगी। अब इसे हम थोड़ा चला देंगे और बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर रखना है कुकर। इसे ज़्यादा खूब लाल नहीं होने देंगे प्याज को। कभी भी अगर जो आप लौकी का 2 प्याजा बनाएंगी तो कुकर में ही बनाइए। कुकर में बनाने से ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि इसमें सीटी लगाना ज़रूरी रहता है। बीच बीच में हम चलाते रहेंगे। प्याज को ज़्यादा हम लाल नहीं करेंगे। अभी प्याज हमारा हो गया है, थोड़ा सा हल्का कलर आ गया है, ज़्यादा नहीं इसे लाल करना है। अब हम इसमें ये मसाला डालेंगे, जो ये खड़ा मसाला पीस के रखी थी ये डालूंगी। ये मसाला हम डाल दी हूँ, और ये जो हल्दी पाउडर और थोड़ा गरम मसाला जो भिगो के रखी थी, और लाल मिर्च है पाउडर थोड़ा सा, ये सब तीनों भिगो के रखी थी, इसे भी डाल दूंगी। और मसाला को भूनूंगी अच्छे से। मसाला अच्छे से भूनना है। थोड़ा सा मसाले में पानी डालूंगी। पीसने के टाइम में ज़्यादा पानी नहीं डाली थी, इसलिए थोड़ा भूनने के टाइम में पानी डालूंगी थोड़ा सा, बिल्कुल 1/4 कप। और इसे अच्छे से भूनूंगी। मसाला जब तक भूनना है जब तक तेल न छोड़ दे, और इसमें खुशबू आने लगेगा। मसाला भून जाएगा तो
और इसे बीच बीच में अच्छे से चलाते रहना है, मसाला नीचे पकड़े ना। बहुत ही बनाना सिंपल है, बहुत ही और टेस्टी भी बनता है। और मसाला भी बहुत कम मैं डालती हूँ इसमें, ज़्यादा नहीं यूज करती हूँ मसाला। अब ये मसाला बिल्कुल भून ली हूँ, बिल्कुल कुकर छोड़ दिया है, ये मसाले पूरा तेल छोड़ दिया है। अब ये मसाला हमारा बहुत अच्छे से भून ली हूँ इसे। अब हम इसमें ये लौकी जो काट के रखी थी ये डाल दूंगी। ये लौकी डाल दूंगी इसमें। अब ये लौकी डाल दी हूँ, अब इसे अच्छे से चला दूंगी। इसमें मैं पानी ज़्यादा नहीं डालूंगी क्योंकि लौकी पानी छोड़ देता है। अब 1 कप पानी डालूंगी सिर्फ, ज़्यादा नहीं डालूंगी क्योंकि लौकी पानी छोड़ता है। ये आधा कप पानी डालूंगी। इसमें मैं 1 कप पानी डाल दी हूँ। आप आधा कप से लेके 1 कप तक पानी डाल सकती हैं, सब्जी के हिसाब से आप डाल सकती हैं, क्योंकि लौकी तो खुद ही पानी छोड़ता है। बहुत ही टेस्टी बनेगा, आप जरूर बनाइएगा घर पर और कमेंट कीजिएगा। स्वाद अनुसार नमक डालूंगी। स्वाद अनुसार नमक डाल। ये लौकी के 2 प्याजा में हम टमाटर नहीं डालेंगे क्योंकि टमाटर डालने से टेस्ट अच्छा नहीं लगता है। इसलिए कभी भी आप 2 प्याजा बनाएंगी लौकी का तो उसमें टमाटर मत डालिए। अगर जो आपको स्वाद में अच्छा लगता है तो डाल सकती हैं, लेकिन हम नहीं डालती हूँ, इससे टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। अब हम इसे सीटी लगा दूंगी। ये लौकी की 2 प्याजा हमारा तैयार हो गया है। 2 से 3 सीटी लगाना है। ये 3 सीटी दे दिया है, अभी हो गया है, बिल्कुल तैयार है लौकी का 2 प्याजा। और ये मसाला भूनने के बाद 5 मिनट लगता है सब्जी बनाने में। अब हम इसे सर्व करूंगी। 2 प्याजा हमारा तैयार है, हम इसे सर्व की हूँ। अब इसमें थोड़ा धनिया का पत्ता कर देती हूँ, डाल देती हूँ इसमें, इस तरीके से थोड़ा सा धनिया का पत्ता सर्व कर देती हूँ, डाल देती हूँ। अगर आपको ये हमारा वीडियो, हमारा रेसिपी पसंद आया हो तो आप इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। अगले वीडियो में अगले रेसिपी लेकर आऊँगी। थैंक यू, नमस्ते, धन्यवाद।